नमस्कार श्रोताओं, हम हाजिर हैं एक बार फिर साप्ताहिक साहित्यिक पत्रिका सप्तपर्णा के नवीनतम अंक के साथ। आज इस आयोजन में हिंदी कविता के झारखंड के युवा स्वर प्रणव प्रियदर्शी से उनकी कुछ कविताएं सुनेंगे और समर्थ कथाकार विनीता परमार से उनकी एक कहानी। मित्रों, प्रणव प्रियदर्शी पिछले कुछ समय में कविता के नए स्वर के रूप में उभरे हैं। नागर जीवन और उसकी विडंबनाओं के कुछ ताजा बिंब, भाषा को बरतने की तमीज, प्रकृति और पर्यावरण की स्वाभाविक चिंताएं, संबंधों में निरंतर आती जा रही छीजन, इन विषयों पर उनकी कलम चलती है और क्या खूब चलती है। तो आज पेश है प्रणव प्रियदर्शी की कुछ काव्य रचनाएं उन्हीं के स्वर में। मेरी पहली कविता है बारिश। भीग रहा है प्रकृति का जर्रा जर्रा चुपचाप, भीग रहा है प्रकृति का जर्रा जर्रा चुपचाप। बारिश हो रही है मध्यम मध्यम, बारिश हो रही है मध्यम मध्यम। भीग रही है बारिश भी और भीग रहा हूं मैं भी संग संग। बूंदें उतर रही हैं धीरे धीरे खालिश अंतस्तल की ओर, बूंदें उतर रही हैं धीरे धीरे खालिश अंतस्तल की ओर। उसे भी भिगोने शायद बहा ले जाएगी यह बारिश मुझे भी नदी के कछार तक, शायद बहा ले जाएगी यह बारिश नदी के कछार तक। भीगने दो आज मुझे निशंक होकर, भीगने दो आज मुझे निशंक होकर। मेरी दूसरी कविता का शीर्षक है विवशता की बूंदें। बिखर रहा हूं मैं, मेरा वजूद फिर भी मौन है कि टूटता ही नहीं। बिखर रहा हूं मैं, मेरा वजूद फिर भी मौन है कि टूटता ही नहीं। जैसे तूफानी वर्षा के तुरंत बाद भीगा हुआ जंगल गुमसुम सा रहता है, ओढ़े हुए आकाश का सन्नाटा। जैसे तूफानी वर्षा के बाद भीगा हुआ जंगल गुमसुम सा रहता है, ओढ़े हुए आकाश का सन्नाटा। निश्चित समय अंतराल पर टपकती रहती हैं वृक्षों से विवशता की बूंदें, निश्चित समय अंतराल पर टपकती रहती हैं वृक्षों से विवशता की बूंदें। अपने ही प्रारब्ध की ओर, अपने ही प्रारब्ध की ओर, बिल्कुल मेरे आंसुओं की तरह, बिल्कुल मेरे आंसुओं की तरह। मेरी अगली कविता का शीर्षक है नदी से पूछना। आहा कितना इंतजार था सतत बहती आकाश की ओर उठती, फिर बार बार निराश होकर किनारे पर सिर पटकती इस नदी को स्वाति की बूंदों का। आहा कितना इंतजार था सतत बहती आकाश की ओर उठती, फिर बार बार निराश होकर किनारे पर सिर पटकती इस नदी को स्वाति की बूंदों का। बूंदें परी थी पहले भी, बूंदें परी थी पहले भी, मगर उसकी आत्मा से तीर की तरह गुजरकर पत्थर पर बिखर गई थी। बूंदें परी थी पहले भी, मगर उसकी आत्मा से तीर की तरह गुजरकर पत्थर पर बिखर गई थी। उसी दिन से वह भटक रही थी। लेकिन इस बार हुई है स्वाति नक्षत्र में पूरी बारिश। अभ्यंतर के कोने कोने तक को सिक्त कर लिया है इसने। लेकिन इस बार हुई है स्वाति नक्षत्र में पूरी बारिश, अभ्यंतर के कोने कोने तक को सिक्त कर लिया है इसने। बूंद में बूंद का घुलना कोई विस्मयकारी घटना नहीं, बूंद में बूंद का घुलना कोई विस्मयकारी घटना नहीं, पर बूंद का अटक कर छिटक जाना लहरों को कितना निचोड़ देता है, जाकर किसी नदी से पूछना। बूंद पर बूंद का अटक कर छिटक जाना लहरों को कितना निचोड़ देता है, जाकर किसी नदी से पूछना।
मेरी अगली कविता का शीर्षक है बारिश कहती है। बारिश थाम लेती है हमारी रफ्तार को अपनी रफ्तार में। बारिश थाम लेती है हमारी रफ्तार को अपनी रफ्तार में और कहती है जरा रुक कर देखो छत से टपकती बूंदों को। जरा रुक कर देखो छत से टपकती बूंदों को कि कितनी निश्चल है उनकी गति, कि कितनी निश्चल है उनकी गति, कि गिरकर भी निराश नहीं होती, उसे भी एक लय देती हैं। बारिश कहती है, बारिश कहती है रुक कर सुनो जरा पेड़ों का संवाद और उसके मौन को भी। बारिश कहती है रुक कर सुनो जरा पेड़ों का संवाद और उसके मौन को भी, जो कभी विचलित नहीं होते हर विचलन के बावजूद। बारिश कहती है, बारिश कहती है झुकते झलकते बुझते आकाश की उस आभा को भी देखना। बारिश कहती है झलकते बुझते आकाश की उस आभा को भी देखना, जो मिलन विरह की अनेक अकथ कहानी अपने में छिपाई हुई है। बारिश हमें एहसास के उस सफर पर ले जाती है। बारिश हमें एहसास के उस सफर पर ले जाती है जहां बिजली और ओला जैसी सारी विध्वंसक संभावनाओं को खुद से अलग करने के बाद इंद्रधनुषी उपलब्धि हासिल की जाती है। बारिश हमें एहसास के उस सफर पर ले जाती है जहां बिजली और ओला जैसी सारी विध्वंसक संभावनाओं को खुद से अलग करने के बाद इंद्रधनुषी उपलब्धि हासिल की जाती है। एक कविता है मेरी, शहर में बारिश। शहर में बारिश एक कर देती है सड़क और नाले को। शहर में बारिश एक कर देती है सड़क और नाले को, उसे नहीं मालूम है फर्क गरीबी और अमीरी का। उसे नहीं मालूम है फर्क गरीबी और अमीरी का, व्यवस्था और प्रशासन का, नेता और मुलाजिम का। शहर में बारिश एक कर देती है सड़क और नाले को, उसे नहीं मालूम है फर्क गरीबी और अमीरी का, व्यवस्था और प्रशासन का, नेता और मुलाजिम का। हमें अच्छी तरह मालूम है हर फर्क, हमें अच्छी तरह मालूम है हर फर्क। इसकी दीवार को ऊंचा उठा सधती है हमारी राजनीति, हमारा व्यापार, हमारा षड्यंत्र, हमारा पागलपन। इसलिए जरूरी है सड़क किनारे बहते नाले को ऊपर से खुला छोड़ना। इसलिए जरूरी है सड़क किनारे बहते नाले को ऊपर से खुला छोड़ना, ताकि सड़क और नाले के बीच का फर्क जिंदा रहे, ताकि सड़क और नाले के बीच का फर्क जिंदा रहे। पवित्रता और गंदगी के बीच का तर्क चलता रहे, भले ही नाले में डूबकर किसी की जान चली जाए। कल की ही तो बात है, कल की ही तो बात है, स्कूल से पढ़कर बारिश में लौट रही 5 साल की बच्ची रांची के एक नाले में डूबकर सड़क और नाले के बीच के फर्क को अमर कर गई। कल की ही तो बात है, स्कूल से पढ़कर बारिश में लौट रही 5 साल की बच्ची रांची के एक नाले में डूबकर सड़क और नाले के बीच के फर्क को अमर कर गई। लेकिन अफसोस उसकी मौत को शहादत नहीं कहा गया। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा मनुष्य के बीच का फर्क, धर्म के बीच का फर्क, देश के बीच का फर्क, जिंदा रखने के लिए या पाटने के लिए हर वर्ष जाती हैं हजारों जानें। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा मनुष्य के बीच का फर्क, धर्म के बीच का फर्क, देश के बीच का फर्क, जिंदा रखने के लिए या पाटने के लिए हर वर्ष जाती हैं हजारों जानें। क्या फर्क है दुर्घटना और शहादत में, ये अब
आप ही मुझे बतलाएं। ये अब आप ही मुझे बतलाएं। हर वर्ष बारिश में किसान देखता है आकाश की ओर। हर वर्ष बारिश में किसान देखता है आकाश की ओर, और शहर केवल अपनी ओर, और शहर केवल अपनी ओर। धन्यवाद।